Welcome to the YouTube channel of Autism Without Borders, where you will be getting awareness regarding autism, other developmental delays, neurological disorders, their red flags, causes and interventions. Autism aur deegar asabi urs ke bare mein agahi, unki alamat, wajuhat aur unka hal. Assalamu alaikum everyone and we welcome you all. I am your moderator for the evening. My name is Nadia Riaz. I am a special educator and RBT, and with that I am coordinator for Autism Surveillance and Management Project, which is in collaboration with Autism Without Borders Canada, as we have already told you. So hum apne program ka baqaida aghaaz Tilawat-e-Kalam-e-Pak se karte hain, aur inshallah phir hamari jo speaker for the evening hai Madam Arzu Malik, she will be joining us in a while or so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَسْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ صدق الله العظيم. So alhamdulillah, Madam Arzu Malik has joined us. We welcome you, ma'am. You can please open your camera and mic. Assalamu alaikum. Kya hal hai aapka? Alhamdulillah, how are you? Good. तो मैम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस एट दिस टाइम. हमें पता है कि आपकी कितना मुश्किल है इस वक्त फजर के वक्त ज्वाइन करना आपके लिए. नहीं, बहुत मुश्किल नहीं है, मैं इसी टाइम पे जागती हूँ. सिर्फ थोड़ा सा मेकअप करना था मैंने तो. मेरे साथ भी आज कुछ ऐसा ही हुआ है, इसलिए मैं बस बच्चों के साथ. और दूसरा ये कि अभी मैं चाहूंगी कि पहले थोड़ा सा हम डॉक्टर अजरा रफीक, हु इज कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन एंड डायरेक्टर फॉर ऑटिज्म सर्वेलेंस एंड मैनेजमेंट प्रोजेक्ट. तो डॉक्टर अजरा, थोड़ा सा अपना प्रोजेक्ट के बारे में बताएंगी, एंड फिर इंशाल्लाह वी विल स्विच ओवर द माइक टू मैडम आरजू मलिक. अस्सलाम वालेकुम मैम. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صلی علی رسول الکریم. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسلوک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے نفع دینے والا علم، قبول ہونے والا عمل اور پاک رزق دے. اس وقت میں تھوڑا سا بالکل پانچ منٹ آپ لوگ کا لوں گی، کیونکہ ہم زیادہ ٹائم اپنی بہت ہی اچھی سسٹر آرزو ملک کے ساتھ گزارنا چاہ رہے ہیں. ہمارا جو پروجیکٹ ہے اس کا نام ہے آٹزم سرویلنس اینڈ مینجمنٹ، اینڈ وی آر ڈوئنگ اٹ ود دی کولابریشن آف آٹزم ود آؤٹ بارڈرز. اینڈ آئی ایم اے کنسلٹنٹ پیڈیاٹریشین ورکنگ ود دی زیریمٹی کلینکس نیٹورک اینڈ سیلانی تھیلیسیمیا کیئر سینٹر. اور دس آٹزم سرویلنس اینڈ مینجمنٹ پروجیکٹ از دی پارٹ آف ہیلدی چلڈرن ہیلدی نیشن project preventive pediatric program. And as we all know, the definition of the preventive pediatric program kya hai hamari, ke isme physical, mental and social well-being of children with aim of attaining a positive health. To isme jab physical pe hum kaam kar rahe the to mental yani ke zehni, jismani aur maasharti society mein bhi jo hai bachon ki kya होनी चाहिए, उनकी अहमियत क्या होनी चाहिए, क्योंकि कम से कम हमारे पाकिस्तान में जो है ये काफी चीजें निगलेक्ट की जाती हैं. तो इसलिए इस पे हमने जो है काम शुरू किया, और फिर हमने जो है वो ऑटिज्म सर्वेलेंस एंड मैनेजमेंट प्रोजेक्ट जो है, इट इज अ पार्ट ऑफ प्रिवेंटिव पीडियाट्रिक प्रोग्राम.
एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑटिज्म सर्वेलेंस एंड मैनेजमेंट इज अर्ली डायग्नोसिस ऑफ ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर एएसडी एंड इंटरवेंशन टू अचीव बेस्ट पोटेंशियल. यानी कि हम जितनी जल्दी जो 1000 डेज विंडो पीरियड होता है उसमें जितना जल्दी हम ऑटिज्म को डायग्नोसिस करें और फिर उसका इंटरवेंशन स्टार्ट करें ताकि हमको बेस्ट रिजल्ट्स मिल सके ना. हमारे साथ क्योंकि हर तरह के लोग हैं तो हमारी कोशिश यही होती है कि हमारी स्लाइड्स तो इंग्लिश में है लेकिन हम उर्दू में और थोड़ा सा इंग्लिश साथ साथ चला रहे होते हैं. और इसका इम्प्लीमेंटेशन प्लान हमारा ये है कि पहले जो है सोसाइटी को, जैसे सोसाइटी पे ही बात करेंगी हमारी सिस्टर आरजू मलिक, तो इसमें सोसाइटी का हिस्सा जो है हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स और चिल्ड्रन केयर गिवर दोनों हैं, है ना. इसमें जाहिर है कि डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, दूसरे हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, फिर हमारे सारे जो भी रिश्ते होते हैं जिस तरह से नाना नानी दादा दादी खाला फूफी माँ बाप, ये सारे तो चिल्ड्रन केयर गिवर और एजुकेटर्स, तो इन सबको हमने शामिल किया है कि इनमें अवेयरनेस का प्रोग्राम. जब तक अवेयरनेस नहीं होती है तो जाहिर है इंक्लूजन जिस पे जो है हमारी आरजू मलिक काम कर रही हैं वो हो नहीं सकता. तो जितना भी हम अवेयरनेस करेंगे उतना ही लोगों को पता चलेगा, उतना ही हम एक दूसरे के करीब आएंगे. और फिर साथ साथ हमने ये स्टार्ट किया है कि हम ट्रेनिंग कर रहे हैं लोगों की मुख्तलिफ जगहों पे एएसडी की स्क्रीनिंग की, और उसके साथ साथ जो है उसमें अवेयरनेस के बाद हम ट्रेनिंग करके और फिर उसको स्कोरिंग निकाल के उनको कनेक्ट कर देते हैं कि वो रेफर करें फॉर डायग्नोसिस एंड फॉर इंटरवेंशन. एंड फॉर दिस पर्पस नादिया ने हमारी जो है ये फर्स्ट टाइम हमारे यहाँ स्टेप लिया गया है कि एक रिसोर्स डायरेक्टरी, यानी कि जो ब्लू बुक कनाडा में कम्युनिटी की होती है वही उसी पैटर्न पे हमने ऑटिज्म रिसोर्स डायरेक्टरी, बल्कि हमने काम तो ऑटिज्म से शुरू किया था लेकिन जैसे जैसे हम इसमें आ रहे हैं तो हमको पता चल रहा है कि जाहिर है कि डिसेबिलिटीज तो बहुत सारी हैं और बीइंग अ डॉक्टर एज अ पीडियाट्रिशियन आई नो कि सर्वल पैल्सी जो है वो टॉप पर है. और अभी पिछला वेबिनार हमारा डॉक्टर आयशा मेनास के साथ इस पे हुआ भी था. तो अब हम सारे रिहेबिलिटेशन सेंटर्स के नाम इसमें जो है वो एड कर रहे हैं, तो उसके बाद फिर जाहिर उनकी रिहेबिलिटेशन और फिर फॉलोअप. तो ये बिल्कुल शॉर्ट सा मैंने अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताया आपको, जिसमें जिसको भी इसके डिटेल पता जानना चाहें तो मेरा ईमेल और सब कुछ आपको मिल जाएगा, फेसबुक पे भी हमारा कनेक्शन है तो आप लोग मुझसे डायरेक्ट भी क्वेश्चन कर सकती हैं. इस वक्त हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी पेरेंट्स से जो है वो अजरा टेली मेडिसिन के नाम से मैंने एक अलग फोन रखा है जिससे मैं कनेक्टेड हूँ. तो ये शॉर्ट सा है और मैं अपनी बात इस पे खत्म करती हूँ कि घर से मस्जिद को चले हैं चलो यूं ही सही, किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए. तो रोते हुए बच्चे को हंसाने के लिए हमको उसके जज्बात का ख्याल करना बहुत जरूरी है, जो कि हम लोग अक्सर अपने उसमें होते हैं और बच्चों को कैसी कैसी बातें कह जाते हैं. तो मैं अपनी सिस्टर, बहुत ही प्यारी सिस्टर आरजू मलिक से हम सुनना चाहेंगे कि वो हमको आज क्या क्या बताएंगी. जी जज़ाकअल्लाह खैर डॉक्टर अज़रा. और अब मैं थोड़ा सा आप मैडम आरजू का इंट्रोडक्शन कराती चलूं. माशाल्लाह मैम आई तो कनाडा से थी इधर पाकिस्तान में हम लोगों को थोड़ा सा ट्रेन करने के लिए, लेकिन अब इनका इतना नाम हो गया है कि एवरीवन नोस मैडम आरजू मलिक इन द फील्ड ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन. माशाल्लाह ये डिफरेंट सेमिनार्स वगैरह कंडक्ट करती हैं हर जगह पे. और मैम वैसे स्पेशल एजुकेशन नीड्स कंसल्टेंट है माशाल्लाह. शी इज एन एजुकेशनिस्ट एंड इंक्लूसिव एनवायरमेंट डेवलपर फ्रॉम कनाडा विद अराउंड 25 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस. शी इज एन एक्सपर्ट इन एक्सप्रेशनैलिटीज इंक्लूडिंग डिवेलपमेंटल डिसबिलिटीज, लर्निंग डिसबिलिटीज, psychosocial difficulties, physical handicaps and knowledge of best practices in special education. As a special needs consultant, Ms. Arzu Malik observes children in daycares, preschool, primary and high school settings and writes IEPs, individualized education plans for the children at risk. She is CEO of her solo venture, Future is Smart, which is daycare and preschool or strategic learning. And there is a surprise for all of you that inshallah soon I will be joining Madam Arzu Malik in her venture Future Smart,
जो स्पेशल नीड्स का सेटअप में भी वो करेंगी, तो वी विल बी वर्किंग टुगेदर इंशाल्लाह। और ए प्लस एबिलिटी टू अडेप्ट भी है इनका, जिसमें ये माशाल्लाह डिफरेंट यूट्यूब चैनल है, फेसबुक है, जिसके थ्रू ये अवेयरनेस कर रही हैं अबाउट स्पेशल नीड्स। और बाकी मैडम इज आल्सो सर्टिफाइड टू कंडक्ट असेसमेंट बैटरीज एडोस 2 एंड एडीआईआर फॉर द चिल्ड्रन विद ऑटिज्म एंड कैन आल्सो टेस्ट चिल्ड्रन फॉर स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटीज। So, we warmly welcome you, Madam Arzu Malik, and we want के हम इंशाल्लाह आपसे मुस्तफीद हों, inclusive environment के बारे में जानने का सबको बहुत शौक है, क्योंकि ये लफ्ज तो सबने सुना है लेकिन इसकी इन डेप्थ जो philosophy है वो बहुत ही कम लोगों को पता है। तो मैं उम्मीद रखूंगी कि इंशाल्लाह इस सेशन के बाद हम इसके बारे में काफी जानेंगे और जो जो हमारे पार्टिसिपेंट्स है वो इससे और मुस्तफीद होंगे और इसको आगे फॉरवर्ड करने में हेल्प आउट करेंगे। तो ओवर टू यू मैडम आरज़ू। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। नादिया, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि मुझे एक थोड़ी सी वीडियो भी दिखानी है, बल्कि दो वीडियोस हैं शॉर्ट, तो मैं अपनी स्क्रीन शेयर करूंगी क्योंकि मैंने उनको सर्च किया था यूट्यूब पे। हाँ, मैंने आपको को-होस्ट बना दिए। ठीक है, ठीक है, तो स्टार्ट में क्या लूं अब। जी, सबसे पहले तो मुझे बहुत शौक है स्टोरीज सुनाने का, कहानियां सुनाने का। तो नादिया को मेरा ख्याल है ज़्यादा पता है, क्योंकि हम लोगों ने इकट्ठे कुछ सेशंस भी किए थे, तो अपने बच्चों के बारे में बहुत सी स्टोरीज सुनाती हूँ। तो मेरा बेटा है, छोटा बेटा है, और उसको ऑटिज़म है और ही इज़ 15 ईयर्स ओल्ड, माशाल्लाह, ही इज़ इन ग्रेड 9 एंड ऑफ कोर्स गोइंग टू एन इंक्लूसिव स्कूल हियर इन कैनेडा। तो जब वो छोटा था तो मैं बहुत कॉन्शियस होती थी कि स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं और वो उनकी बुलिंग का इशू बहुत ज़्यादा होता है, और फिर हम ऑफ कोर्स बीइंग इन कनाडा वी आर डिफरेंट फ्रॉम अदर पीपल, तो उसमें ये था कि मैं बहुत कॉन्शियस थी स्पेशली मूसा के लिए, क्योंकि उसको बहुत सी चीज़ें समझ नहीं आती थी और स्पेशली बुलिंग के बारे में तो बच्चों को कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं होता। तो मैं उसको हमेशा ये क्वेश्चंस करती रहती थी कि आज का दिन कैसा गुजरा, और मतलब एग्जैक्टली वर्ड्स बुलिंग या इस टाइप के वर्ड्स तो नहीं मैं यूज़ करती थी जो नेगेटिव होते हैं और वो करने भी नहीं चाहिए बच्चों के साथ, लेकिन बहाने से बच्चे से ये बात पूछना कि हाउ वाज योर डे, कोई चैलेंज नहीं था, इस टाइप की बातें मैं पूछती थी, तो विदाउट मेकिंग हिम कॉन्शियस कि कोई ऐसी नेगेटिव भी किसी का रवैया हो सकता है स्कूल में उसके साथ। तो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग मैं उसको हमेशा ये पूछती थी कि मूसा, आप आर यू डिफरेंट फ्रॉम अदर पीपल, डू यू थिंक यू आर डिफरेंट फ्रॉम अदर पीपल, और ज़्यादातर मेरा ध्यान होता था स्किन कलर पे कि हम ब्राउन हैं और मोस्टली बच्चे वाइट हैं। तो वो हमेशा मुझे ये कहता था कि नो, आई एम वाइट, आई एम वाइट, आई एम नॉट ब्राउन। तो मुझे ये फीलिंग होती थी कि शायद उसकी वजह ये है कि दूसरे लोग जो हैं, यानी वाइट लोग जो हैं, वो उसको कभी ये फील नहीं होने देते कि ही इज़ डिफरेंट। और यही ब्यूटी है इंक्लूजन की। एक्चुअली मैं आप सबकी तवज्जो इस साइड पे दिलाना चाह रही थी कि इंक्लूसिव एजुकेशन का की जो फिलॉसफी है वो क्या है। तो फिलॉसफी यही है कि जब आप किसी को इंक्लूड करते हैं तो उसको ये एहसास ना होने दें कि जिसको आप इंक्लूड कर रहे हैं वो आपसे डिफरेंट है, उसमें कोई चीज़ फ़र्क है। तो मेरे बेटे ने मुझे कभी भी ये कंप्लेन नहीं की कि उसको वो डिफरेंट है या दूसरे लोग उसको डिफरेंट समझते हैं। फिर इसी तरह जब वो ड्राइंग करता था तो मैं उसको पूछती थी कि आप अपने फेस की ड्राइंग कर रहे हो, आप क्या कलर यूज़ कर रहे हो, तो वो कहता था मैं तो वाइट हूँ, मैं वाइट कलर यूज़ करूँगा या वाइट उसको रहने दूँगा पेपर को। तो मुझे ये चीज़ें सुनकर बहुत खुशी होती थी। और फिर आहिस्ता आहिस्ता जब मैंने उसको स्कूल में फॉलो किया, उसके बाकी ग्रुप्स में ग्रेड 1, 2, 3 एंड ऑनवर्ड्स, तो मुझे ये एहसास हुआ कि असल में ना सिर्फ ये कि एडल्ट्स जो स्कूल में हैं, बल्कि जो बच्चे हैं वो भी दे आर नॉट एग्जैक्टली ट्रेंड, यानी कि एक्सप्लिसिट किस्म की उनकी कोई लर्निंग नहीं हुई, एजुकेट नहीं किया गया उनको, लेकिन बीइंग टुगेदर
उनको ये एहसास है, उनको ये पता है कि हम सब इकट्ठे हैं, हम सब इंसान हैं और हम सब डिफरेंट भी हैं एट द सेम टाइम। यानी कि ज़रूरी नहीं है कि हम इकट्ठे हों, हम इकट्ठे एक ही क्लास में हों तो हमें एक जैसा होना चाहिए या हमारी हर चीज़ एक जैसी होनी चाहिए। तो डिफरेंट लोग, डिफरेंट बच्चे, डिफरेंट एबिलिटीज़ वाले बच्चे, डिफरेंट डिसेबिलिटीज़ वाले बच्चे भी इकट्ठे एक ही जगह पर पढ़ सकते हैं। तो ये इट वॉज जिसमें एन आई मैम, ओपनर। सॉरी टू इंटरप्ट, एक्चुअली आपकी आवाज काफी कम आ रही है, कमेंट्स में भी लिखा आ रहा है. अच्छा मैं चेक करती हूँ अपना, मेरा ख्याल है मैं आई एम कनेक्टेड टू। अच्छा आप देखें, आप आवाज़ क्लियर है, जी, अब अब काफी थोड़ी क्लियर है. बेहतर है। अच्छा वो जी मेरे ईयरफोन्स शायद वो लूज़ थे। जी तो ये इन चीज़ों ने साथ साथ, और उसके साथ क्योंकि मैं पढ़ भी रही थी और इंक्लूसिव एजुकेशन क्या ही के बारे में ही पढ़ रही थी, तो मैंने मतलब मैं लकी थी इस मामले में कि ना सिर्फ कि जो कुछ मैं पढ़ रही थी बल्कि जो कुछ मैं अपनी आंखों से होता हुआ देख रही थी एक मेन स्ट्रीम स्कूल्स में या कह लें कि पब्लिक स्कूल्स में, तो वो चीज़ वो मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती थी और मुझे खुशी होती थी कि मेरे बच्चे हैं वो इतने ज़्यादा लकी हैं कि वो इस एनवायरनमेंट में ग्रो कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहूँगी जो बहुत शॉर्ट है। मैम, इसकी आवाज नहीं आ रही, इसकी प्लीज आप आवाज ओपन कर दें. अच्छा, इसकी आवाज की इतनी जरूरत नहीं है, आप सिर्फ इसके वीडियो देखकर देखें और फिर उसके बाद मैं आपसे क्वेश्चन करूंगी। अच्छा ये मेरा क्वेश्चन जो है वो मैं मेरा ये होगा कि आपने देखा शायद आपको वीडियो तो नज़र आ रही होगी, ऑडियो इतनी नहीं नहीं आ रही थी, लेकिन आपने वीडियो से देखा होगा कि क्या क्या वहाँ पे हो रहा था। और ऑफ कोर्स ये पहली दफ़ा नहीं होगी, आप पहले भी ये वाली वीडियो देख चुके होंगे न्यूज़ में स्पेशली। आप में से कोई है जो मुझे थोड़ा सा इसके बारे में बता दे, ये जो वीडियो है अगर आपने पहले देखी है या इस वाक्य के बारे में अगर आपने पहले कभी सुना है, तो मैं चाहूँगी एक पार्टिसिपेंट कुछ एक्सप्लेन कर दे जस्ट फॉर अ फ्यू सेकंड्स। मे बी डॉक्टर अजरा। यस, इसमें जो है उसका जो कनाडा का टिपिकल एक एनवायरनमेंट जो मल्टी कल्चरल, ये चीज फैसिनेट कर रही है डॉक्टर अजरा, कि ये जेसिंडा आर्डन थी और ये जो वाक्या था ये न्यूजीलैंड का वाक्या है। और एक्चुअली ये अच्छा, जेसिंडा, सही, जी, अगर बिल्कुल आपको, हाँ वो आप बिल्कुल, मिस हाँ वो कर रही बिल्कुल हैं याद आ शायद, गया. तो ये वो वाला वाक्या था और शूटिंग का वाक्या था। और उसमें मैं हमेशा ये वीडियो मुझे बहुत पसंद है ये दिखाने के लिए, सिर्फ इंक्लूजन का कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए।
तो आपने वीडियोस में देखा कि क्या हो रहा था, एक वाकया हुआ, शूटिंग का वाकया जिसमें बहुत ज़्यादा डेथ्स हुई, और किन की हुई, मुस्लिम्स की हुई, और उनको कंसोल करने के लिए, आगे बढ़कर उनका साथ देने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए कौन लोग आ रहे हैं? मोस्टली आपने देखा होगा वाइट लोग हैं, और उसमें आपने देखा होगा कि पूरी कौम जो है वहाँ पर इकट्ठा थी, इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर जसिंडा, और वो सब एक दूसरे को सपोर्ट करने के लिए वहाँ पर मौजूद हैं, और सबसे बढ़कर मुसलमानों को सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि मुश्किल वक्त जो है वो उस वक्त मुसलमानों में आया है जो कि उस कम्युनिटी का हिस्सा हैं। तो ये स्पिरिट है असल में इंक्लूजन की। और इंक्लूजन जो है वो असल में क्या है, जब आप लोग अपने डिफरेंट होने के बावजूद इकट्ठा रहते हैं, एक कम्युनिटी में रहते हैं, तो एक दूसरे के हालात वाकयात के साथ जिंदा रहते हैं। अगर किसी के ऊपर कोई मुश्किल वक्त आता है तब उसके हम साथ देते हैं, कोई अच्छा वक्त आता है उसको मिलकर सेलिब्रेट करते हैं। दिस इज द एक्चुअल स्पिरिट ऑफ इंक्लूजन, जिसको पाकिस्तान में, अगर मैं उस हवाले से देखूं, तो पाकिस्तान में इंक्लूजन या इंक्लूसिव एजुकेशन का मतलब सिर्फ बच्चों के हवाले से लिया जाता है या स्पेशल नीड्स के हवाले से लिया जाता है। असल में इंक्लूजन की फिलॉसफी जो है ना, वो इट्स मच ब्रॉडर देन एजुकेशन। एजुकेशन इज पार्ट ऑफ दैट फिलॉसफी ऑफ कोर्स, लेकिन जो असल फिलॉसफी है वो बहुत ब्रॉड है। और मैं यहाँ पर इसको जब देखती हूँ तो मैं इसको हमारे रिलीजन के साथ कनेक्ट कर देती हूँ। ये बहुत से लोग मुझे ये कहते हैं कि इट्स अ फॉरेन कॉन्सेप्ट, और आप अब कैनेडा में रहती हैं और ये न्यूजीलैंड की है, तो वीडियो आप न्यूजीलैंड की दिखा रही हैं, आप कनाडा में बैठ के वहाँ के कॉन्सेप्ट्स की बात करती हैं या वहाँ से लेकर आ रही हैं। मैं कोई कॉन्सेप्ट कहीं से भी नहीं लेकर आ रही हूँ, ये हमारे मुसलमानों का कॉन्सेप्ट है, हमारे दीन में ये बात है कि हम मिलजुल कर रहें, डिफरेंसेस को, जो हमारी माइनॉरिटीज़ हैं उनको साथ लेकर चलें ना सिर्फ। और माइनॉरिटीज़ में हम सिर्फ हमेशा समझते हैं कि स्पेशल नीड्स वाले ही माइनॉरिटीज़ हैं, बहुत सी माइनॉरिटीज़ हैं जिसमें जिसकी तरफ हम लोगों का शायद ख्याल भी नहीं जाता। और जब ये जितनी दफ़ा भी मैंने इंक्लूजन के बारे में या इंक्लूसिव एजुकेशन के बारे में बात की है, जहाँ भी बात की है, तो लोगों के लिए ये कॉन्सेप्ट जो है उसको एब्जॉर्ब करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि लोग शायद इस काबिल नहीं है, मतलब ये कि हमेशा ऐसा होता है कि जो भी कोई नई चीज़ होती है, कोई नया कॉन्सेप्ट होता है, उसको थोड़ा सा टाइम लगता है हमें समझने में, हमें उसको एब्जॉर्ब करने में सही तरह से, और फिर उसको इम्प्लीमेंट करने में। और दुख की बात ये है कि ये वो कॉन्सेप्ट है जो हमारे दीन का हिस्सा है, और हमें ये कॉन्सेप्ट हमारी जिंदगियों में पहले से होना चाहिए था, बजाय इसके कि वेस्ट हमें ये कॉन्सेप्ट सिखाता, हमें उनको ये चीज़ सिखानी चाहिए थी कि हम इंक्लूसिव सोसाइटीज़ में किस तरह से रहते हैं, और हम एक रोल मॉडल बन जाते दूसरों के लिए। जबकि अब अगर हम इर्द गिर्द अपने देखते हैं तो दूसरी सोसाइटीज़ हमारे लिए शायद ज़्यादा बड़ी रोल मॉडल्स हैं, हम लोग उतने नहीं हैं। और स्पेशली जब हम इनटॉलरेंस की बात करते हैं अपनी सोसाइटी में, तो ये सोचकर दुख होता है, ये देखकर दुख होता है कि हमारी सोसाइटी में इनटॉलरेंस कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। और जो इंक्लूजन का कॉन्सेप्ट है, जो एक्चुअली हमारे दीन का हिस्सा है, हम उससे कितना दूर निकल आए हैं। नेक्स्ट स्लाइड नादिया, अगर हम देखें तो उसमें नादिया, आप मेरी स्लाइड्स दिखा रही हैं या मैं खुद से उसको? मैम आप खुद से कर सकती हैं ठीक है ठीक उसको है ठीक है। शेयर हो रही है सर। तो उसमें जो सेकंड है मेरी, सॉरी, नेक्स्ट जो स्लाइड है उसमें है एक जी, ये आप देखें, अगर आपको नजर आ रहा है, आई डोंट नो। नहीं मैं शेयर करूं? अच्छा, एक अच्छा मिनट, नहीं, मैं कर लेती हूँ जी। अब आप देख रही हैं यस जी? तो ये है,
ये एक सेइंग है, देर आर नॉट मोर देन फाइव म्यूजिकल नोट्स विद कॉम्बिनेशन ऑफ दीज फाइव गिव राइज टू मोर. तो इसमें हर जगह पे उन्होंने फाइव डिफरेंट चीजों का जिक्र किया, जैसे फाइव म्यूजिकल नोट्स हैं, फाइव प्राइमरी कलर्स हैं, फाइव टेस्ट्स हैं, लेकिन वो सारी चीजें जब इकट्ठी होती हैं एक जगह पर तो उनकी ब्यूटी और ज्यादा बढ़ जाती है. म्यूजिकल नोट्स फाइव हैं लेकिन उनके उनका जब कॉम्बिनेशन होता है तो कितनी खूबसूरत हमें म्यूजिक की कॉम्बिनेशन मिलके हमें हमारे हमें कितना अच्छा म्यूजिक प्रोड्यूस किया हुआ मिलता है. इसी तरह प्राइमरी कलर्स हैं तो उनके कॉम्बिनेशन से हम कितने ज्यादा कलर्स बना लेते हैं. इसी तरह फाइव टेस्ट्स हैं तो उनको भी उनकी भी फ्यूजन के साथ हम कितने ज्यादा नए टेस्ट डेवलप करते हैं. तो ये सारी ये जो बात है इसको फिर मैं अगेन कनेक्ट करूंगी इंक्लूसिव एजुकेशन इंक्लूजन के साथ, कि ये सारी चीजें क्या बताती हैं कि डिफरेंसेस जो हैं वो हमें अलग नहीं करते बल्कि डिफरेंसेस हमें मिलाते हैं. मतलब ये बिल्कुल ऑपोजिट है जिस जो कि हमारा माइंडसेट है, जो हमारी जनरल पब्लिक का माइंडसेट है, ये सोचना कि डिफरेंसेस जो हैं वो हमें अलग कर देते हैं या हमें एक दूसरे से दूर ले जाते हैं. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि हम और करीब आते हैं और हम एक दूसरे की जो वीकनेसेस और जो स्ट्रेंथ्स हैं उनको बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं. एक शख्स की वीकनेस को दूसरे शख्स की स्ट्रेंथ कवर कर लेती है. इसी तरह किसी और की अगर एक शख्स की स्ट्रेंथ है तो दूसरे शख्स की कोई वीकनेस जो है वो उसकी उस स्ट्रेंथ को और ज़्यादा बढ़ा सकती है. तो दैट्स माय पॉइंट. और ये मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन का भी एग्जैक्टली यही पॉइंट है कि जब बच्चे एक स्कूल में इकट्ठा पढ़ते हैं रिगार्डलेस कि उनकी क्या डिसेबिलिटीज हैं तो उससे दोनों साइड्स को फायदा होता है. न्यूरोटिपिकल को भी फायदा होता है और स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को भी फायदा होता है. उसके बाद दिस इज व्हाट इज कॉल्ड सोशल इंक्लूजन. उसमें हम इंक्लूड किस किस को करते हैं. अब इंक्लूजन में जो ज़्यादा हम बात करते हैं वो करते हैं कि मार्जिनलाइज्ड पॉपुलेशन के बारे में, और पाकिस्तान के हवाले से हमारा कॉन्सेप्ट सिर्फ स्पेशल नीड्स वाले बच्चों के साथ है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. और ये एक लिस्ट है उन लोगों की, उन पॉपुलेशंस की जो इंक्लूजन की जिनको ज़रूरत है, जिसमें टॉप प्रायोरिटी जो है वो औरतों को देनी चाहिए, क्योंकि हमारी ये एक पॉपुलेशन ऐसी है जिसको बिल्कुल मार्जिनलाइज्ड किया गया है. ऑफ कोर्स अब बहुत मौके मिल रहे हैं औरतों को, वो बहुत से प्रोफेशंस में आ रही हैं, काम कर रही हैं, लेकिन उनको और ज़्यादा मौके की ज़रूरत है. इसी तरह एथनिक कल्चरल रेशियल माइनॉरिटीज़ हैं हमारे मुल्क में, उनको मार्जिनलाइज किया जाता है, उनको उनके राइट्स नहीं दिए जाते. अगेन यहाँ पर फिर बात ह्यूमन राइट्स की आ जाती है. फिर पर्सन्स विद अगेन डिसेबिलिटीज, इसका आपको लोगों को बहुत बेहतर पता है, विद ऑटिज्म डिसऑर्डर, इवन गिफ्टेड बच्चे जिनको हम बिल्कुल भी जिनकी तरफ तवज्जो नहीं देते हैं, या उनका कोई जिक्र मैंने आज तक जब से मेरा पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा वहाँ पर मैं सेमिनार्स करती हूँ या एजुकेशनिस्ट से मिलती हूँ, और स्पेशल एड में गिफ्टेड और टैलेंटेड बच्चों का बहुत बड़ा हिस्सा है, और उनको भी उनका जो ड्यू स्पेस है, ड्यू रिस्पेक्ट है वो मिलनी चाहिए, उनका कोई जिक्र नहीं करता. फिर पर्सन्स विद डिसफिगरमेंट्स, पर्सन्स लिविंग इन पावर्टी बहुत इम्पॉर्टेंट है, गुर्बत हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा है, तो इन लोगों को, एंड द लिस्ट गोज़ ऑन. और ये लिस्ट जो है ये सिर्फ इतनी नहीं है जितनी मैंने मेंशन किया, इसमें बहुत से ऐसे लोग आते हैं जिनका जिक्र तक भी हम नहीं कर सकते, और अगर मैं यहाँ पर भी उनका जिक्र करूँ तो शायद उसको अच्छा नहीं समझा जाएगा. तो बहुत ज़्यादा जो है वो इस तरह की चीज़ें हैं. एम्ब्रेसिंग डाइवर्स कल्चर्स, अब इस चीज़ को आप ये मेरी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, ट्रूडो यू आर होम, और वो किनको कह रहे हैं, हिजाब लिए हुए हैं, खवातीन हैं. फिर एक और पिक्चर है जिसमें वो अगेन मुस्लिम खवातीन हैं और उनके साथ वो बहुत इजहार कर रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा कि हम आपके साथ हैं. तो ये
क्या है यहाँ पे, मैं कोई कनाडा को वो बहुत ज्यादा वो सपोर्ट नहीं कर रही हूँ या उसको उसकी फेवर में बात नहीं कर रही हूँ, मैं इंक्लूजन की बात कर रही हूँ कि ये ऐसा ऐसी कम्युनिटी है हमारी कनाडा में, या ऐसा कल्चर डेवलप हो गया हुआ है जिसमें सब इकट्ठे एक दूसरे के लिए फील करते हैं. और ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्यों आई हैं, वो इंक्लूसिव एजुकेशन की वजह से आई हैं. इंक्लूसिव एजुकेशन इज़ की टू सोशल इंक्लूजन. और जो इंक्लूसिव एजुकेशन है उसकी वजह से हमारी जो सोसाइटी है उसमें इंक्लूजन आ सकती है. अब इंक्लूसिव एजुकेशन क्या है, इंक्लूसिव एजुकेशन का मतलब क्या है कि वो सारे बच्चे जो एक नेबरहुड में रहते हैं वो सब अपनी नेबरहुड के स्कूल को ही ज्वाइन करें, अपने एज अप्रोप्रिएट ऑफ कोर्स क्लासेस में, ग्रेड 1, 2, 3 में, एंड दे ऑल आर सपोर्टेड टू लर्न इन दैट स्कूल. ऑल स्टूडेंट्स जो है ना, उसका मतलब क्या है, ऑल स्टूडेंट्स का मतलब है रिगार्डलेस ऑफ देयर डिसेबिलिटीज, रिगार्डलेस ऑफ देयर स्पेशल नीड्स. इस कॉन्सेप्ट को समझने की ज़रूरत है कि नो मैटर उनको क्या नीड्स हैं वो उस स्कूल में आएंगे, उनको रिफ्यूज़ नहीं किया जाएगा, उनको स्कूल से किसी पॉइंट पे निकाला नहीं जाएगा, और वो वहीं पर उनको सपोर्ट मिलेगी, स्पेशल सपोर्ट मिलेगी, ताकि वो स्कूल की लाइफ में कंट्रीब्यूट भी कर सकें और पार्टिसिपेट भी कर सकें. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, पार्टिसिपेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और आगे जो मैं आपको एक शॉर्ट सी वीडियो दिखाना चाहूँगी वो एक रिजल्ट है इस बात का कि किस तरह से इंक्लूसिव स्कूल्स में क्या रिजल्ट होता है जब बच्चे इकट्ठा पढ़ते हैं, जब वो किंडरगार्टन में, नॉट ओनली किंडरगार्टन, डे केयर, स्टार्टिंग फ्रॉम डे केयर, एलिमेंट्री स्कूल और फिर हाई स्कूल. और ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रही हूँ ये एक हाई स्कूल की वीडियो है जो उन्होंने क्रिएट किया है. अगेन यू डोंट नीड टू लिसन, आप देखेंगे तो आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा. तो इस वीडियो से है तो ये लंबी वीडियो, लेकिन आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ये वो बच्चे हैं, ये हाई स्कूल के बच्चे हैं, ग्रेड 10 के बच्चे हैं, और ये इंक्लूसिव स्कूल्स की आप कह लें कि एक प्रोडक्ट हैं, जो डे केयर्स भी उसी माहौल में रहे, प्राइमरी स्कूल और हाई स्कूल, और ये किस तरह से मिलजुल कर रहते हैं. और मैं ये जो आपको वीडियो दिखा रही हूँ, जो इसके बारे में बात कर रही हूँ, ये सिर्फ बात नहीं है, आई हैव लिव्ड इट माई सेल्फ. मेरे बच्चे, उन्होंने ये सब कुछ एक्सपीरियंस किया है और मैंने ये सब कुछ एक्सपीरियंस किया है. इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे कोई ऐसी इश्यूज या चैलेंजेस फेस नहीं करने पड़े, मुझे करने पड़े, मेरे बच्चों को भी करने पड़े, लेकिन उन चैलेंजेस को हम एक उसको हम उनको हम हाईलाइट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम इंसान हैं, तमाम दुनिया में इंसान ही रहती हैं, हमारे रवैये भी फ़र्क होते हैं, इंसानों के रवैये फ़र्क होते हैं. तो अगर एक दो रवैये फ़र्क हमारे हमें पेश आते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो वो हमारी पूरी ज़िंदगी को डिफ़ाइन नहीं करते हैं. तो बीइंग पॉजिटिव, मैं ये कहूँगी कि इट इज़ समथिंग वेरी इम्पॉर्टेंट टू हैव इन पाकिस्तान, स्पेशली
स्पेशली जहाँ पर स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को ना सिर्फ ये के राइट्स नहीं दिए जाते मेन स्ट्रीम स्कूल्स में पढ़ने के, बल्कि उनको छुपाने की मतलब ऐसा माहौल क्रिएट किया जाता है कि पेरेंट्स को उनको घरों में रखना पड़ता है, या दूसरे वर्ड्स में छुपा के रखना पड़ता है कि लोग हमें कुछ बोलें नहीं, कुछ कहें नहीं। तो ये चीज़ जो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। अब सक्सेसफुल इंक्लूजन क्या है? सक्सेसफुल इंक्लूजन है कि वट एवर फॉर्म इट टेक्स मस्ट बी बेस्ड ऑन सॉलिड इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स प्रमोटिंग द ह्यूमन राइट्स ऑफ ऑल स्टूडेंट्स। तो ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है इंक्लूसिव एजुकेशन का, वो एक्चुअली बेस किस पे कर रहा है? ह्यूमन राइट्स पे, क्योंकि बच्चे जो हैं वो इंसान पहले हैं, बच्चे बाद में हैं, तो उनको भी वो सब कुछ महसूस होता है जो हमें महसूस होता है, या वो उनकी सारी वो नीड्स हैं जो एडल्ट्स की नीड्स होती हैं। और इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए स्कूल्स में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं? प्रिपेयर टीचर्स, यानी उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, बहुत अच्छी ट्रेनिंग होनी चाहिए। एडिक्वेट फंडिंग के बगैर कोई भी प्रोजेक्ट जो है वो काम नहीं कर सकता। एंड अप्रोप्रिएट प्रोफेशनल सपोर्ट, और फिर ट्रेनिंग के बाद सपोर्ट भी होनी चाहिए, यानी कि ये नहीं है कि आप ट्रेन करें और दैट्स इट। थ्रू आउट सपोर्ट जो है वो बहुत जरूरी है इंक्लूसिव एजुकेशन के लिए। दिस इज ऑल फॉर टुडे, मुझे लगता है मैंने ज्यादा टाइम ले लिया। अब अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, यू आर वेलकम। मैम इधर मैं एक चीज डिस्कस करना चाहूंगी कि हमारे यहाँ ये बात बहुत होती है कि जो टिपिकल बच्चों के पेरेंट्स हैं, वी टॉक अबाउट इंक्लूसिव एजुकेशन, तो वो कहते हैं कि हमारे बच्चे इन बच्चों में रहेंगे। इवन अगर किसी एक क्लास में भी एक ऐसा बच्चा हम इंक्लूड करते हैं मेन स्ट्रीम स्कूल्स में, तो अक्सर पेरेंट्स को ऑब्जेक्शन होना शुरू हो जाता है टिपिकल बच्चों के, कि हमारे बच्चे इस बच्चे को कॉपी कर रहे हैं या वो खराब हो रहे हैं। तो इस डिलेमा को कैसे मतलब इसको पे कैसे हम काम करें? नादिया, इसमें पेरेंट्स का प्रोएक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम ये एक्सपेक्ट करें कि प्रोफेशनल्स जो हैं वो ये काम करें, या टीचर्स यूं करें, और स्कूल वाले उनको ऐसा करना चाहिए। पेरेंट्स का इन्वॉल्व होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और अपने बच्चों को फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जी बिल्कुल, मतलब वही बात है ना, यही हमारा पर्पस तो यही है, इसीलिए हम अवेयरनेस क्रिएट करना चाह रहे हैं कि पेरेंट्स में ये अवेयरनेस क्रिएट हो कि इंक्लूजन से उनके बच्चों में भी एम्पैथी आएगी, मतलब इस सोसाइटी में रहने के लिए। जैसे कि आपने मेंशन किया कि माशाल्लाह इंक्लूजन नीड्स टू बी एवरीवेयर, इट्स नॉट जस्ट अबाउट एजुकेशन। अगर हम बात करें कि हम ह्यूमन रेस की बात करें, डिफरेंट ग्रुप्स की बात करें, तो क्रिश्चियन, मुस्लिम, हिंदू, सब में भी ये भी कि सब एक तरीके से मिलके रहें, इसकी भी जरूरत है। अक्सर हम देखते हैं कि हमारी सोसाइटी में, आई डोंट वांट टू मेंशन, लेकिन ये होता है कि डिफरेंट रिलीजन से लोग अगर आपके घर में भी काम कर रहे होते तो हम उनके साथ बैठना या वो एक आ जाती है। तो मतलब ये तो बहुत ऐसी चीज है कि ग्रास रूट लेवल से आई थिंक इस पे काम होने की जरूरत है। ये बिल्कुल यही बात है, यही मेरा पॉइंट है। और मैं जो आपने ये बात की कि डिफरेंट रिलीजन के लोग जब हमारे घरों में काम करते हैं और उनके साथ जो सलूक होता है, जो हम लोग करते हैं, हम मींस हमारी कॉम करती है, उसमें मुझे ये पता है कि बहुत से लोग नहीं भी करते हैं बुरा सलूक, लेकिन जब हम एज अ कॉम बात करते हैं तो उसमें हम सब शामिल ही होते हैं ना। मतलब ये नहीं है कि मैं कहूँ कि आरजू मलिक नहीं करती है, नादिया नहीं करती है, लेकिन बाकी सब करते हैं। तो एज अ कॉम जब हमें दूसरे लोग डिस्कस करते हैं ना, तो वो हम सबको लपेट लेते हैं ना, हम सबको कहते हैं हाँ जी ये सब तो ऐसा ही करते हैं, वो पॉइंट आउट नहीं करते हैं। तो हमें अपनी जो कमियां कोताहियां है ना, उनको देखने की बहुत ज्यादा जरूरत है, और हम क्यों पीछे हैं दुनिया से, बहुत ज्यादा जरूरत है सोचने की इस बारे में, हमें क्या गलती है, कहीं कोई चीज कमी है हमें। और उसमें जब कमी का मतलब ये नहीं है कि हमारे मजहब में कोई कमी है, हमारे मजहब में कोई कमी नहीं है, हमारे में कमी है, हम एज इंसानों में कमी है, कि हम कुछ गलत कर रहे हैं, कोई हम कदम गलत उठाया है हमने, या हमें कोई ऐसा कदम उठाना चाहिए जो शायद हमने पहले नहीं उठाया था। मतलब मैं उसको बहुत मतलब पिन पॉइंट नहीं कर सकती हूँ बिल्कुल भी कि वो क्या चीज है। अपने एक्सपीरियंस से सिर्फ मैंने ये थोड़ा सा
अगर मैं कह सकूं, अपनी राय दे सकूं, तो मुझे लगता है कि एजुकेशन में हम पीछे हैं। और जब तक एजुकेशन हमारी लिटरेसी रेट ज़्यादा नहीं होगा, हम बहुत सी चीज़ों में ऐसे ही पीछे रहेंगे। तो मतलब मैं अभी तक जो मेरा है वो मैं एजुकेशन को ही ब्लेम करती हूँ कि हमारे में लिटरेसी रेट हमारा ज़्यादा होना चाहिए। जी नादिया। जी जी मैं वही बताई थी कि डॉक्टर सलमा खलील ने एक पॉइंट उठाया एंड दैट्स क्वाइट वैलिड कि इट इज ड्यूटी ऑफ स्कूल्स टू हैव ट्रेंड स्टाफ एंड टीच पेरेंट्स के मतलब हमारे यहाँ स्कूल्स इवन हमने अप्रोच करने की कोशिश की स्कूल्स को कि हम उनको फ्री में ट्रेनिंग्स देंगे. अगर हम सिर्फ ऑटिज्म की बात करें, हमने उनको कहा कि हम उनको फ्री में ट्रेनिंग देंगे कि उनको रेड फ्लैग्स बताएंगे कि ऑटिज्म के क्या रेड फ्लैग्स हैं, व्हाट इज ऑटिज्म, कैसे उसको वो अर्ली स्क्रीनिंग उसकी कर सकते हैं. कि अक्सर बच्चे उनके पास आते हैं एट द एज ऑफ 2.5 ईयर्स और पेरेंट्स को ये होता है कि ये बच्चा बोल नहीं रहा, स्कूल जाएगा तो बोलना शुरू कर देगा. तो इसमें टीचर्स की अवेयरनेस बहुत जरूरी थी कि उनको पता हो कि और इस बच्चे में हो सकता है कि ऑटिज्म ट्रेट्स हो, तो उसको अर्ली उसकी स्क्रीनिंग हो जाए, अर्ली उसकी इंटरवेंशन स्टार्ट हो जाए. लेकिन स्कूल्स वर नॉट रेडी टू गिव अस एन अपॉर्चुनिटी, ये चीज हमें प्रोवाइड करने को नहीं तैयार थे कि उनको ट्रेनिंग दी जाए. तो हाँ, मगर इसमें इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करना चाह रही हूँ कि एक तो ये कि जाहिर है कि इन्होंने, हमारी सिस्टर ने जो बात की है कि इंक्लूजन की, तो बाज दफा ऐसा होता है कि हर चीज ऐसी अपसाइड डाउन हुई होती है कि हमारी पूरी सोसाइटी का जो सेटअप है, तो बाज दफा ये समझ में नहीं आता कि कहाँ से चीज शुरू की जाए। बिल्कुल तो बिल्कुल उसमें जो है ना, हमें ये मिलके सोचना है कि चाहे वॉट एवर हमारी जो एफर्ट्स हैं, चाहे जितनी भी स्मॉल हैं, लेकिन हमें लगे रहना चाहिए, है ना। जैसे कि हम जो अब सेशन स्टार्ट किए हैं, और आपने देखा थोड़े से ही अरसे में हम बहुत से ऐसे लोगों से कनेक्ट हो गए हैं जो हमें पता चल रहा है कि वो लोग भी कर रहे हैं बहुत कुछ, है ना। डॉक्टर सलमा खलील मौजूद हैं, वो भी ऐड करना चाहेंगी, तो हमें मिलके ये सोचना है। इन्होंने बिल्कुल सही है, वैलिड पॉइंट किया है कि देखिए सिर्फ दो चीजें अगर आप फोकस करें, हेल्थ एंड एजुकेशन, तो पूरी नेशन चेंज हो जाती है। और वहां देखिए हेल्थ की फैसिलिटी हर एक को है और एजुकेशन की, है ना। तो ये हमें भी ये दो पॉइंट्स पे, और क्योंकि मेरा अपना ताल्लुक भी, और हमारे काफी लोग हैं जो इस वक्त मौजूद हैं, हमारी पीमा की डॉक्टर फरहाना भी इस वक्त हैं, और भी बहुत से ZMT के लोग हैं, और हम लोग जब तक जाहिर हम मोटिवेटेड हैं, तो हम ये सोचें कि मैं क्या कर सकती हूँ, है ना, मैं क्या चेंज ला सकती हूँ, तभी वो चेंज आएगा। चाहे वो जितना भी स्मॉल होगा, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता उसके उसका इम्पैक्ट होता है ना। तो डॉक्टर सलमा खलील से भी मैं पूछूंगी, और अतिया जो मौजूद है हमारे साथ, जो कनाडा में हमारी साथी रही हैं और ऑटिज्म विदाउट बॉर्डर्स के साथ इन्होंने काम किया और अभी भी रेडी हैं, तो उनसे भी पूछूंगी, क्योंकि वो वहां रह रही हैं, हम लोग इस वक्त यहाँ, हमारा भी कभी यहाँ हम होते हैं, कभी वहां होते हैं, इसी तरह हमारी आरजू जो है वो भी। तो हम लोग मिलके, यानी कि जाहिर है कि जैसे इन्होंने कहा कि हमारे दीन में, तो इसमें खुद हमारे सामने रोल मॉडल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जिन्होंने जिस तरह से जो है, जो उनका आखिरी खुतबा था कि गोरे को काले पर, काले को गोरे पर, वहां पे मिसी सागा में बड़े से बोर्ड पे पूरा इकना नहीं लगाया हुआ है, क्योंकि जिन दिनों ये बहुत डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, तो वहां ये चीजें कितनी ओपनली की जाती हैं, बल्कि इतनी ओपनली हम बाज दफा ये फील होता है कि यहाँ शायद नहीं कर सकते, है ना। तो ये हम जब तक हम लग के नहीं करेंगे, जब तक नहीं होगा, है ना। तो मैं अत्या से भी पूछूंगी और डॉक्टर सलमा से भी कि इसमें कुछ अपना इनपुट बताएं, और हमारी सिस्टर आरजू से भी कि हम कहाँ से शुरू, कहाँ से करें। और जैसे इंक्लूजन की हम बात जब करते हैं कि मतलब इसमें अगर हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करें, सिवियर, मॉडरेट और हमारे माइल्ड आते, तो किस लेवल पे हमें इंक्लूजन करनी चाहिए विद टिपिकल बच्चों? क्योंकि अगर सवेयर की बात करें तो वो उनके लिए भी इशू हो जाता है कि जो सवेयर बच्चे हैं, क्योंकि उनको वो जो उनके लिए कस्टमाइज सर्विसेज होती हैं वो मिलना फिर पॉसिबल नहीं रहती. तो इस पे भी मैम जी उसमें मैं एक थोड़ा सा भी उनसे हम पूछेंगे सिस्टर आरजू से, लेकिन एक चीज जो देखी है हमने कि जो पाकिस्तान सेंटर फॉर ऑटिज्म है, उसमें एलिया
एलिया जो है ना वो रेडी टू इंक्लूड, यानी इस पे वो काम करती है कि जब वो बच्चा रेडी टू इंक्लूड होता है तब वो इंक्लूजन स्कूल में। लेकिन अब कनाडा में वो किस तरह से मैनेज कर रहे हैं ये मैंने इतना अंदर तक नहीं देखा कि वाकई क्या सिवियर को भी वो उसी तरह से करते हैं। तो ये मैं कि जो भी उसमें कैन आई ऐड समथिंग, मैं डॉक्टर सलमा हूँ। ये चूंकि हम लोगों का काफी एलिया और साजदा के साथ ताल्लुक रहता है, आई एम वाइस चेयर पर्सन ऑफ ASTWT, तो मैं आपको ये बताऊं कि जो चीज पेरेंट्स को समझनी चाहिए कि जैसे हम आम बच्चे को भी स्कूल में भेजते हैं तो हम उसको एक टेस्ट के लिए तैयार करते हैं ताकि वो स्कूल के क्राइटेरिया पे पूरा उतरे। तो इसी तरह जो बच्चा स्पेशल नीड के साथ होता है उस स्पेशल नीड के इंक्लूजन में जाने के लिए कुछ प्री रिक्विजिट्स होती हैं। अगर वो बच्चा उन प्री अगर किसी कोई बच्चा स्पीच डिले के साथ है और हम उसको बगैर स्पीच थेरेपी के उस उन चीजों को मैनेज किए हुए भेजेंगे एक इंक्लूसिव सेटअप में, तो वहां वो बच्चा सिर्फ बुलिंग का शिकार होगा, उससे उसकी सेल्फ स्टीम बहुत बुरी तरह इफेक्टेड होगी। तो पेरेंट्स शुड नो के प्री रिक्विजिट्स आप फुलफिल किए बगैर आप उसको इंक्लूसिव सेटअप में नहीं भेजेंगे। सेकेंडली ये कि मेरा ख्याल है कि हमें मीडिया की मदद से और जो ऑर्गेनाइजेशंस अफोर्ड कर सकती हैं वो इस तरह के सेमिनार वेबिनार्स करवाएं जिनमें स्कूल्स को ये बताया जाए कि ये उनकी ड्यूटी भी है और उनको ट्रेनिंग्स भी देनी है, उनको सैनकोस भी रखनी है, उनको वो लोग रखने हैं कि जो लोग उन बच्चों के साथ काम कर रहे हैं उनको भी मॉनिटर करें। सिर्फ ये नहीं कि आपने एक रिसोर्स टीचर रखवा दी पेरेंट्स के एक्सपेंस पे एंड देयर इज नो मॉनिटरिंग कि उस बच्चे के साथ हो क्या रहा है। वो मोस्टली पाकिस्तान में तो बच्चे को लेके पिछले रॉ में रिसोर्स टीचर बैठी होती है और ज्यादातर वो बच्चे का काम खुद ही कर देती है। तो इन सारी चीजों को के रिसोर्स टीचर जो है वो एक डिग्री होल्डर आया नहीं होती है, रिसोर्स टीचर की एक प्रॉपर ट्रेनिंग होती है, उस ट्रेनिंग के बगैर रिसोर्स टीचर बनना जो है वो बच्चे के साथ ज्यादती होती है। तो जो स्कूल्स इंक्लूजन पे काम करते हैं वो इस तरह के प्रोग्राम बन दे शुड आस्क फॉर दोज इंस्टीट्यूट हु आर गिविंग ट्रेनिंग कि आप रिसोर्स टीचर्स की ट्रेनिंग का बंदोबस्त करें। तो ये है कि कुछ स्कूल सिस्टम्स जो चल रहे हैं जिनकी बहुत बड़ी बड़ी ब्रांचेस हैं उनसे हम लोगों को बात करनी पड़ेगी कि भाई आप इंक्लूजन की तरफ जाइए। और हेड स्टार्ट का एक बहुत ही अच्छा कैंपस है इस्लामाबाद में जो कर रहा है, लेकिन मैं समझती हूँ कि वो हर पेरेंट की अफोर्डेबिलिटी नहीं है, इट इज वेरी एक्सपेंसिव, लेकिन देयर इज अ रे ऑफ होप कि जिसने उस सेटअप को बनाया चलाया हम उनसे रिक्वेस्ट करें कि वो एक इस तरह के वेबिनार में आए और गाइड करें स्कूल्स को। हम मेरा और आपका काम है कि हम उन स्कूल्स के हेड को, मैं मिसाल के तौर पे कहती हूँ कि बीकन हाउस जो है वो मेरा ख्याल है गवर्नमेंट स्कूलों के बाद सबसे बड़ी चेन है पाकिस्तान में, हर गली में खुला हुआ है। तो उनसे उनकी हायर मैनेजमेंट से बात की जाए कि भाई आप सोचिए इसके ऊपर, सिटी स्कूल वालों से बात की जा सकती है कि आप अपने पास रिसोर्स टीचर्स की ट्रेनिंग का बंदोबस्त करें और एक मॉनिटरिंग होनी चाहिए। विदाउट मॉनिटरिंग नोबडी कैन वर्क। सो थैंक यू फॉर गिविंग मी टाइम। जी अतिया, मैं खाली आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं अतिया? या एक्चुअली आई वांट टू ऐड समथिंग हियर, लाइक मैंने यहाँ कनाडा में इतना अरसा स्पेशल लाइक डेवलपमेंटल डिलेड क्लासरूम में आई वाज अ टीचर फॉर 3 इयर्स, उसके बाद स्पेशल एजुकेशन रिसोर्स टीचर एज अ सर्ट मैंने बहुत साल तक काम किया है। तो बेसिकली रिसोर्स टीचर का काम डायरेक्ट स्टूडेंट्स के साथ कम होता है। रिसोर्स टीचर एक्चुअली शी हैज टू और ही और शी हैज टू प्रोवाइड ट्रेनिंग टू द टीचर्स। रिसोर्स टीचर्स को टीचर को हेल्प आउट करना होता है कि आपकी क्लास में जो स्पेशल एजुकेशन स्पेशल नीड बच्चा है उसको कैसे आप सपोर्ट करोगी। इफ इट इज लाइक पाकिस्तान में तो आई डोंट नो सिस्टम कुछ चेंज हुआ या नहीं हुआ इन 10-15 सालों में या नहीं,
बट आई वॉज अ वाइस प्रिंसिपल ओवर देयर इन पाकिस्तान. सो मुझे पता है इवन इन बहरिया देयर वाज नो स्पेशल एजुकेशन रूम. किंडरगार्टन टू ग्रेजुएट लेवल कोई भी ऐसा किसी भी स्कूल के अंदर कोई स्पेशल रूम नहीं होता था. एवरीथिंग वाज इंक्लूसिव. बल्कि हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते थे स्कूलों में कि कौन सा स्पेशल नीड बच्चा है या नहीं है. सब एक ही तरह पढ़ रहे होते हैं तो उनमें ऑटिस्टिक का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता था. ऑटिस्टिक और उन सबको तो बाकी वो रोटरी कला क्लब दीप वगैरह में डाल दिया जाता था. लेकिन बहरहाल स्पेशल एजुकेशन रिसोर्स टीचर जो होता है उसका काम टीचर को सपोर्ट करना होता है कि वो क्लास में कैसे लेसन को रन करेगी. और व्हेन शी द टीचर इज रनिंग अ लेसन हाउ she is modifying the curriculum, how she is modifying the lessons to accommodate the need of that special child. ये काम होता है. लेकिन ये जो बच्चे होते हैं अगर हाँ फिर वही बात है जैसे अभी नादिया ने कहा कि किस लेवल पे इंक्लूजन होना चाहिए. हमारे यहाँ कैनेडा में तो अब फुल इंक्लूजन है, हर लेवल का बच्चा इंक्लूसिव है. लेकिन अभी हमारी ये डिबेट हम जैसे हम टीचर्स यूनियन में हम लोगों की बातचीत चल रही है, हम लोग बात करते हैं तो उसमें यही है कि हर लेवल पे नहीं होना चाहिए. जैसे मैंने आई वर्क्ड इन डेवलपमेंटल डिले क्लास. हमारी क्लास में सिर्फ हम तीन हमारे पास ईए यानी एजुकेशन टीचर एजुकेशन असिस्टेंट या टीचिंग असिस्टेंट होते थे और एक टीचर मैं होती थी और 9 स्टूडेंट्स यानी 9 बच्चों पे 3 PA और 1 टीचर होती थी. अब वो लेकिन बहुत ही हाई नीड स्टूडेंट्स होते थे. लेकिन अब क्या हुआ है कि उन क्लासेस को ब्रेक उन्हीं उस क्लास को ब्रेक करके उन्होंने उन्हीं स्टूडेंट्स को डिफरेंट क्लासेस में डाल दिया है. तो उसकी वजह से ये हो रहा है कि वो बच्चों की नीड हम लोग जो है ना अकोमोडेट नहीं कर पा रहे टीचर्स. यानी टीचर जितना हम उनको एक क्लास में सपोर्ट देते थे उन हाई नीड स्टूडेंट्स को वो एक इंक्लूसिव में सपोर्ट नहीं मिल पा रही. सो हाँ मॉडरेट लेवल पे और लो लेवल पे जो है जो हाई फंक्शनिंग स्टूडेंट्स होते हैं उनको तो आप इंक्लूसिव कर सकते हैं. बट देर आर सम स्टूडेंट हु आर हाई नीड नॉट हाई फंक्शनिंग. जो हाई नीड स्टूडेंट्स होते हैं उनको तो सेपरेट करना पड़ता है बिकॉज दे आर नॉट रेडी टू बी इंक्लूसिव. बट एट द सेम टाइम जहां तक इसकी बात करते हैं कि किस लेवल पे यानी बच्चों पे बुलिंग का जहां तक ताल्लुक है तो वहां जब आपके पास स्पेशल एजुकेशन रिसोर्स टीचर स्कूल में मौजूद होगी तो ऑब्वियसली वहां सबसे पहले टीचर्स को अवेयरनेस दी जाएगी. फर्स्ट लेवल इज द टीचर्स अवेयरनेस. आपने टीचर को अवेयर कराना है कि ये स्पेशल नीड स्टूडेंट जरूर है, ये एबनॉर्मल नहीं है, ये पागल नहीं है, ये एबनॉर्मल नहीं है, ये सिर्फ स्पेशल नीड है. इसकी और हमारी जरूरतें डिफरेंट है. मेरे 2 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह दोनों बच्चियां जो हैं उनकी नीड्स डिफरेंट है. एक पर्पल पसंद करती है और एक पिंक पसंद करती है. दोनों की नीड्स डिफरेंट है, दोनों की चॉइसेस डिफरेंट है. एक कहता है कि मुझे इस रेस्टोरेंट में जाना है तो दूसरी बच्ची कहती है मुझे इस रेस्टोरेंट में जाना. सो दे बोथ हैव डिफरेंट नीड्स. तो इसी तरह अगर मेरी क्लास में अगर एक गिफ्टेड स्टूडेंट है, अगर एक ऑटिस्टिक स्टूडेंट है, अगर मेरे क्लास में कोई थोड़ा सा जो है और नीड का स्टूडेंट मौजूद है तो वो उनकी नीड डिफरेंट है लेकिन वो एबनॉर्मल नहीं है. हमें ये टीचर्स को पहले टीचर्स को एजुकेट करना होगा. टीचर्स जो है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली वो एनवायरमेंट क्लास में क्रिएट करेंगी जो वो एक्सेबल ताकि वो हमारे जो स्पेशल नीड स्टूडेंट्स क्लास में मौजूद है उनके लिए बाकी बच्चे एक्सेप्टेबल एनवायरमेंट क्रिएट कर सके. और फिर वही बच्चे घरों में जाते हैं ना जो माँ बाप बात करेंगे. हमारे ही बच्चे होते हैं, हमारे ये टीचर्स ही है ना जो इसी सोसाइटी से इन्हीं मोहल्ले से इन्हीं इलाकों से आएंगे वही अवेयरनेस आगे बढ़ाएंगे. तो आई थिंक सो अगर स्कूलों में काम करना है तो आई वुड सजेस्ट कि हमें पहले टीचर्स पे काम करना होगा. पहले एक टीचर डालना होगा जो स्पेशल एजुकेशन रिसोर्स टीचर हो जो टीचर्स को अवेयरनेस दे कि हमने बच्चों को कैसे पढ़ाना. बिल्कुल, बहुत वैलिड पॉइंट्स हैं मिस सत्या आपके, थैंक यू सो मच, जजाकल्ला खैर. और बिल्कुल स्पेशल नीड्स तो मैं खुद ये बात है बहुत और मैडम आरजू भी इसकी एडवोकेट हैं कि वी ऑल हैव स्पेशल नीड्स, हर एक के स्पेशल नीड्स हैं. अब उसके लिए मैं एक जो सजेशन मैं अपने जहन में सोचती हूँ और कुछ स्कूल्स में इधर है भी एक PAF चैप्टर है उनमें एटलीस्ट उन्होंने ये किया हुआ है कि जैसे
एक मेन स्ट्रीम स्कूल और स्पेशल स्कूल के दरमियान एक रास्ता बनाया हुआ है, और कुछ पीरियड्स उनके कंबाइन होते हैं और कुछ पीरियड्स के लिए वो सेपरेट, जिसमें उनको नीड है कि उनकी स्पीच थेरेपी है या बिहेवियर थेरेपी है, तो वो उनके सेपरेट है। बाकी जैसे म्यूजिक क्लास है, आर्ट्स क्लास है, या आपकी जो रिसेस है उसमें वो कंबाइन हो जाते हैं। तो इस तरीके से भी हम स्टार्ट कर सकते हैं इंक्लूजन की तरफ, के इस तरह इंक्लूजन करें और उसको फिर हम मेन स्ट्रीमिंग के साथ इन्वॉल्व कर दें आहिस्ता आहिस्ता, और जैसे जैसे बच्चा कवर करता जाए, उसके लेवल्स अचीव होते जाए, उसका बिहेवियर मैनेज होता जाए, तो देन वी कैन प्रोवाइड हिम विद फुल मेन स्ट्रीम स्कूलिंग। तो आरजू मलिक से हम पूछते हैं कि उनका कि क्या आपके ख्याल में क्या बेस्ट हमारे पाकिस्तान के हिसाब से आप किस बारे में बात करिए, कि इंटेग्रेशन की बात करिए कि बच्चों को किस लेवल पे ऐड करना चाहिए? अच्छा, यहाँ पर ये है, और इंक्लूजन हम कैसे कहाँ से स्टार्ट ले हम? अच्छा जी, उसमें यह है कि अतिया ने ये बात, तो यहाँ तक तो मैं एग्री करती हूँ कि टीचर्स की जो ट्रेनिंग है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन एट द सेम टाइम सोसाइटी की अवेयरनेस, पेरेंट्स की अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप एक एंड को तो बहुत अच्छा एजुकेट कर दें, टीचर बड़ा कुछ कर रही है, लेकिन घर में जो आपकी वैल्यूज़, जो आपके बिलीफ सिस्टम्स हैं वो ही पुराने हैं। तो बच्चा जो है वो स्कूल में कुछ सुन रहा है, कोई और उसका वैल्यू सिस्टम बनाया जा रहा है, जबकि घरों में बिल्कुल डिफरेंट है। तो उसके लिए यह है कि सेम टाइम पे ये चीज़ें स्टार्ट करने की ज़रूरत है। वो जो डॉक्टर अज़रा बात कर रही थी ना, कि इतनी ज़्यादा खराबियां हैं कि समझ नहीं आती है कहाँ से आप कौन सा एंड पकड़ें। तो मेरा ख्याल है कि इसमें, क्योंकि मैं ज़्यादा ब्लेम एजुकेशन को क्योंकि करती हूँ कि हम एजुकेशन में पीछे हैं पूरी दुनिया में, तो उसमें एजुकेशन मीन्स हर किसी की एजुकेशन। तो अवेयरनेस स्टार्ट करें हम, और जो कि मतलब मैं भी जिसको कर रही हूँ कि मैं पेरेंट्स की अवेयरनेस के पे भी काम कर रही हूँ, मैं सोसाइटी की अवेयरनेस पे भी काम कर रही हूँ, मैं प्रोफेशनल्स की अवेयरनेस पे भी काम कर रही हूँ। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि सोसाइटी की अवेयरनेस में लोग विलिंग हैं, वो जानना चाहते हैं। अगर फैमिलीज़ की बात की जाए तो फैमिलीज़ में भी विलिंगनेस है, वो भी जानना चाहती हैं कि हमें फ्यूचर के लिए क्या करना है। जो रेजिस्टेंस मैंने देखा है वो ज़्यादातर मैंने प्रोफेशनल्स में देखा है। उसकी वजह ये है कि उन्होंने अपने बिलीफ सिस्टम्स को बना कर एक बॉक्स में बंद कर लिया हुआ है कि ये हमारे बिलीव्स हैं और इसमें कुछ ऐड नहीं हो सकता, और वहाँ से रेजिस्टेंस जो है वो मैंने ज़्यादा देखी है कि जो हमने बना लिया है, जो दुकान हमने सजा ली है, उस दुकान में हम कोई और प्रोडक्ट को ऐड नहीं करेंगे या हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि हमारी दुकानदारी ख़राब होती है। तो वो जो है वहाँ पे रेजिस्टेंस ज़्यादा है, लेकिन बाकी सोसाइटी में वो रेजिस्टेंस उतना नहीं है, और बहुत हद तक लोग ओपन भी हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मुझे फोकस ज़्यादा सोसाइटी पे करना चाहिए और पेरेंट्स पे करना चाहिए जो विलिंग भी हैं इन सारे कामों के लिए, और उसके रिजल्ट में ये होगा वो खुद ही प्रोफेशनल्स को पुश करके अपना काम करवा लेंगे। क्योंकि अभी तक मुझे ये लगता है कि मैं सबको ब्लेम, अगेन वही वाली बात है कि मैं सबको नहीं कह रही हूँ, ऑफ कोर्स देयर आर पीपल हु आर रेडी टू लर्न, ऐसी बात नहीं है कि उनमें नहीं है, लेकिन जनरली ऐसा ही है। और मेरा ख्याल है कि एक फोर्स हमें पेरेंट्स की और सोसाइटी की बना लेनी चाहिए जो खुद ही प्रोफेशनल्स को खुद ही नोक पलक उनकी खुद ही सवार लेगी। लेकिन मेरा अभी तक का जो मतलब इट्स मोर देन अ ईयर कि मैं ये काम कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं रेजिलिएंट भी बहुत हूँ। मैं जो कहती हूँ मैं करके भी दिखा देती हूँ। जिस तरह मैंने कहा था कि मैं अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट करूँगी, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा वो रेडी है एंड आई एम स्टार्टिंग इन जनवरी। तो और बहुत से लोगों से मैं सुनती थी इन्होंने भाग जाना है, ये तो वापस चली जाएंगी, ये होगा वो होगा। तो यह कि मैं अब मेरा ये फोकस ज़्यादा होगा कि मैं सोसाइटी की तरफ ज़्यादा जाऊँ, क्योंकि मैंने वो देख लिया है कि कौन इसमें है।
जी डॉक्टर अज़रा, आप कुछ कहना चाह रही हैं? बस मैं इसमें ये ऐड करना चाह रही हूँ कि क्योंकि हर एक का मेरा ख्याल है कि एक्सपीरियंस कुछ अलग होता है, तो मैं क्योंकि प्रिवेंटिव पीडियाट्रिक प्रोग्राम करती हूँ, और मैंने बताया था कि जैसे आपने सोसाइटी की बात की थी, मैंने सोसाइटी या कम्युनिटी को ही दो में डिवाइड कर दिया है कि हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स और चिल्ड्रन केयर गिवर। तो मुझे लगता है कि दोनों तरफ बहुत जरूरत है, क्योंकि दोनों तरफ बहुत गलत प्रैक्टिसेस हैं। और जहां तक चिल्ड्रन केयर गिवर की बात है, मैं आपको बताऊं, बिल्कुल रियलिटी में बता रही हूं कि ये, हालांकि मेरी कोई फंडिंग नहीं है, मैं खुद अपना जो भी करती हूँ खुद ही करती हूँ, फंडिंग में खुद ही यानी इस्तेमाल करती हूँ, और मैंने यहाँ तक मदर्स का किया क्योंकि प्रिवेंटिव पीडियाट्रिक प्रोग्राम में जो फिजिकल मेंटल सोशल वेलबींग तीनों चीजें हैं, तो फर्ज करें अगर मैं प्रिवेंशन ऑफ निमोनिया, जैसे अभी मेरा वेनेसडे का प्रोग्राम है, उसमें मैं अगर मदर्स का चिल्ड्रन केयर गिवर का प्रोग्राम करूंगी तो मुझे इतना मोटिवेट करना पड़ेगा। लेकिन उस बच्चे को अगर निमोनिया हो गया तो वो एक सेकंड में कहीं का कहीं पहुंच जाएगा, वो आगा खान भी चला जाएगा, हर जगह चला जाएगा। लेकिन उसके प्रिवेंशन के लिए मैं बुला रही हूँ, मैंने मदर्स ट्रेनर्स पूरे बनाए, और उसमें मैं 1000 रुपीज देती थी कि 3 या 4 क्लासें अटेंड कर रहे हैं तो मैं उनको अपनी जेब से पे करूंगी, तो उसमें भी हमें खुशामदे कर करके बुलाना पड़ता था। तो मुझे लगता है कि दोनों तरफ हमें बहुत मेहनत, इसीलिए मैं जो फर्स्ट अपनी ऑटिज्म सर्विलेंस मैनेजमेंट में कि अवेयरनेस सेशन जितने हम कर सकें, है ना, जैसे सलमा भी कर रही है, हम भी कर रहे हैं, तो जितनी दोनों तरफ, क्योंकि मदर्स में निकलती ही नहीं है, यानी कि मैंने अपने डॉक्टर से भी पूछा कि क्या आप में से कोई अपने प्रिवेंटिव मेडिसिन के लिए कभी गया, कोई नहीं गया होता, जब तक हम बीमार नहीं हो निकलते ही नहीं है, यानी हमें इवन थैलेसीमिया के प्रिवेंशन जो बिल्कुल बेसिक है वो नहीं लोगों को पता होती। डॉक्टर अज़रा, यहाँ पर मैं ये ऐड करूँ कि सेम बिल्कुल आपका एक्सपीरियंस जो है ना, मैं इमेजिन कर सकती हूँ कि क्या सिचुएशन होगी, और डेफिनेटली ऐसा ही होगा। मैं जो बात कर रही थी, मैं ये कर रही थी कि मोबिलाइज करने की जरूरत है ना, अब जिस तरह जो स्पेशल नीड्स वाली मदर्स है ना, वो बहुत मोटिवेटेड है, प्लस वो फ्रस्ट्रेटेड भी बहुत ज्यादा है। तो मेरा ख्याल है ये वो पॉइंट है जहां पर अगर वो मेरा साथ दें, मेरे साथ मिलकर उन बाउंड्रीज को पुश करें, तो बहुत कुछ हो सकता है, क्योंकि मेरे अकेले करने से मेरा नहीं ख्याल कि इतना काम होगा जब तक कि मेरे साथ कोई नहीं होगा। और अब वो पॉइंट आ गया है, क्योंकि अब अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, और स्पेशली एजुकेटेड मदर्स को अपनी नीड्स का भी पता है, अपने बच्चों की नीड्स का भी पता है, और उनको ये भी पता है कि उन्होंने कहाँ से ये काम करवाना है। सिर्फ इकट्ठे होने की ज़रूरत है कि मिलकर, अगर वो मतलब आपको पता है ना कि वो मिलकर वो 1 और 1 11 होते हैं, तो वो वाली बात है कि मिलकर करें। मेरे एंड मतलब स्पेशल नीड्स के उसमें सिनेरियो में तो मैं ये कह सकती हूँ कि मदर्स मोटिवेटेड भी हैं, फ्रस्ट्रेटेड भी हैं, इकट्ठे होने की ज़रूरत है। और मुझे नहीं पता कौन इनको इकट्ठा करेगा, लेकिन अगर होते हैं हाँ तो हम मिलकर करेंगे, तो फिर इंशाल्लाह जरूर कुछ होगा, ऐसा नहीं हो सकता कि फिर ना। इधर खतीजा मधानी है, मिस खतीजा, मैं चाहूंगी आप अपना माइक अनम्यूट करके प्लीज बताएं, उनके काफी कमेंट्स आए हैं, वो हमारे साथ माशाल्लाह शुरू से हैं। मिस खतीजा, इफ यू कुड प्लीज अनम्यूट योर माइक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच, इट्स एन एक्सीलेंट फैंटास्टिक टॉपिक, एंड रियली everyone wants to listen to this topic. Actually, masla ye hai ki everyone is talking about autism, and you are addressing the autism for the mothers of who got the child of autism, right? I believe it should be directly given to each and everyone, like specifically for the students. Aap inclusion include karna chahte ho, which is so good. बट वहां पे कितने स्टूडेंट्स रेडी है जो इस बच्चे को एक्सेप्ट करें? वो बच्चे एक्सेप्टेड होंगे अपने ही एज के बच्चों से, तभी दे वुड बी एबल टू लाइक स्टे विद देम ना। और वहां के जो स्टूडेंट्स है वो अंडरस्टैंड जब तक ना करें कि आखिर वो एक चाइल्ड है विद द ऑटिज्म, इसके नीड्स क्या है, इसके इन्फो क्या है, इसका इसको कैसे हम इंक्लूड कर सकें, तब तक वो करेगा भी नहीं। जबकि हम लोग ज्यादातर तो यही देखते हैं स्कूल के बच्चे वो क्या कर रहे हैं,
बुलिंग कर रहे हैं, जब वो बच्चे बुलिंग करेंगे सॉरी टू से दैट बट जब बुलिंग करेंगे कहाँ से जाके वो उस बच्चे को एक्सेप्ट करेंगे जो स्पेशल नीड का है. तो आई बिलीव दिस टॉपिक शुड बी एड्रेस्ड टू द चाइल्ड फर्स्ट टू द स्टूडेंट्स के भाई हम लोग इंक्लूड करना चाहते हैं और उस बच्चे का सारा इन्फो इनके पास पहुंचाना चाहिए. तो टीचर्स शुड गिव आई बिलीव इनफैक्ट जैसा आपने कहा था ना कि ये कहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं, तो आई बिलीव इट शुड बी स्टार्टेड विद द एजुकेशनल सिस्टम. बुक में एक टॉपिक होना चाहिए व्हिच एड्रेसेस व्हिच टीचर्स द चाइल्ड कि हाँ कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनके नीड है, जिनका एक कुछ प्रॉब्लम्स है, बट दैट्स नॉट काउंटेड एज अ प्रॉब्लम, दैट इज काउंटेड एज अ डिफरेंट वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड वी हैव टू इंक्लूड देम. वो टॉपिक एक आई बिलीव बुक के अंदर हो, जैसे आप सब कुछ पढ़ाते हो, जब सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट अभी फिलहाल यही टॉपिक है. आई बिलीव अभी फिलहाल जितना चेंजेस आ रहे हैं साइकोलॉजिकली वे में बच्चों में, कितने सारे ऑटिज्म बच्चे अब भी इनफैक्ट डायग्नोस हो रहे हैं कि ही इज ऑटिस्टिक, जबकि इसके नीड किसी को पता भी नहीं है. That really I wanted to say. Thank you so much for giving me the chance. I deeply appreciate it. Thanks to you, Miss Khadija. और मैं इधर ये mention जरूर करना चाहूँ. जी जी, Dr. Azra, please. जी हाँ, बस मैं ये कहना चाह रही थी खतीजा जो कह रही है ना कि autism का, तो हम autism के अलावा भी, क्योंकि हम मैंने शुरू में कहा कि हमने काम तो इससे शुरू किया था लेकिन cerebral palsy सबसे ज्यादा common है. और दूसरे में इसमें ये ऐड करना चाहूंगी क्योंकि अभी हमारे बहुत ही सीनियर डॉक्टर जो मेरे अपने भी टीचर रहे हैं उनके साथ मीटिंग हुई थी और उन्होंने बहुत ही अहम बात की तरफ हमें जो वाकई तवज्जो दिलाई. देखिए अभी जैसे हमारी सिस्टर आरजू कह रही थी कि अब स्पेशल नीड्स के जो पेरेंट्स हैं वो रेडी हैं, हमारी इतनी बड़ी पॉपुलेशन समझे सिर्फ 25% शायद होगी जो कि नेट इस्तेमाल करती होगी जो जूम की मीटिंग्स पे आ रहे हैं, और इतनी बड़ी पॉपुलेशन के पास कोई रिसोर्सेज नहीं है. अभी डॉक्टर नैयर मौजूद हैं, इनको पता होगा कि हमने ओपीडी में एक 10 इयर्स का बच्चा सीपी चाइल्ड हमने डायग्नोस किया, उसको मैंने रिहैबिलिटेशन सेंटर में जो है बात की और उन्होंने जो है डॉक्टर मारिया के पास हमने भेजा था और उन्होंने कहा कि कोई थेरेपी का एक पैसा नहीं लेंगे. उसका वैन का मसला था, उसकी वैन का मसला हमने पूरा सॉल्व करवाया. एंड कैन यू बिलीव इट कि लास्ट वीक जब मैंने उसको फोन किया और मैंने पूछा तो कहने लगी कि बाजी मैं जा नहीं सकती क्योंकि महल्ले वाले बातें बनाएंगे कि ये जो है कहाँ जाती है वैन में बैठ के. एंड शी प्लेनली रिफ्यूज्ड कि शी विल नॉट गो टू दैट सेंटर. तो एक इतनी बड़ी पॉपुलेशन ऐसी है जिसमें ये सेंस ही नहीं है. मैंने कहा तुम लोगों को छोड़ो, तुम बच्चे को देखो कि वो इंडिपेंडेंट हो जाएगा. तो इतने प्रॉब्लम्स हैं वाकई आई डोंट नो कि मुझे सोचना पड़ता है बार बार. खैर है, शुक्र है कि मैं कभी भी वो नहीं होती और मैं लगी रहती हूँ. चलो अगर एक ने मना किया है, मैंने उसको इस हद तक कहा कि देखो फिर ये पैसे नहीं तो मैं किसी और में लगा दूंगी तो शायद वो इस चीज पे राजी हो जाए. कहने लगी नहीं बाजी आप किसी और के लिए लगा दो. बस प्रॉब्लम काफी जरूरत है हमें ग्रास रूट लेवल से और बहुत चीजों को, लेकिन हर कोई अपना थोड़ा थोड़ा भी पार्ट प्ले करे वो खतरा खतरा बन के दरिया बनता है. तो वही बात है. और दूसरे बस हम लोगों को इंक्लूजन जो है, अब जैसे कि काफी लोगों ने इधर पॉइंट किया है कि टीचर्स प्रिंसिपल्स हों जो भी हों उधर से, और बच्चों को ये एजुकेट करना जैसे मिस खतीजा ने ये पॉइंट रेस किया है, और ये वाकई की एक पूरा चैप्टर एक होना चाहिए ताकि बच्चों को हम अवेयर करें कि व्हाट आर स्पेशल नीड्स, हमारी सोसाइटी में किस किस तरह के लोग हैं, हमें उनके साथ कैसे रहना है, कैसे एम्पैथाइज करना है. तो इन सब चीजों की बहुत जरूरत है. और मिस खतीजा मैं इधर ये जरूर मेंशन करना चाहूंगी कि जो हमारा सिर्फ ऑटिज्म का नहीं है, हमने ऑटिज्म नाम तो उसका जरूर रखा क्योंकि हमने जैसे कि ऑटिज्म का रेट इंक्रीज हो रहा है तो इसकी बहुत जरूरत है अवेयरनेस क्रिएट करने की. लेकिन आप देखिए ये इंक्लूजन एंड इंक्लूसिव एजुकेशन दैट्स फॉर ऑल, हर तरह की डिसेबिलिटी के लिए जरूरत है. इसी तरह पिछला हमारा सेशन हुआ था अबाउट स्पेशल नीड्स,
स्पेशल एजुकेशन और प्रिवेंशन ऑफ स्पेशल डिसेबिलिटीज जी, तो उसके ऊपर हमने किया था, डेट वॉज फॉर ऑल डिसेबिलिटीज। थैलेसीमिया की इस वक्त हमें लोग डॉक्टर अजरा थैलेसीमिया में काम कर रही हैं, और इसके लिए हमें पेरेंट्स ने कहा कि आप थैलेसीमिया पे अवेयरनेस सेशंस करें, तो इंशाल्लाह वो भी हम आगे करेंगे। तो थैंक यू सो मच फॉर एवरीवन। बिल्कुल, मतलब ये एक ऐसा टॉपिक है कि इस पे तो बात बंदा करता रहे, नॉन एंडिंग है जी, लेकिन इंशाल्लाह हम दोबारा इसको लेंगे और मैडम आरजू से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि इसको और हम सोचें कि क्या हम लोग अपने एंड पे कर सकते हैं, इस पे क्या क्या काम किया जा सकता है इंशाल्लाह। तो थैंक्स टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु जॉइंड, थैंक यू मिस अतिया, मिस खतीजा, डॉक्टर सलमा, मैडम आरजू, स्पेशल थैंक्स टू यू कि आपने अपनी वेकेशंस में टाइम निकाला और हमारे साथ ये अवेयरनेस सेशन किया। वी आर रियली ग्रेटफुल टू यू एंड इंशाल्लाह होप टू सी यू ऑल सून विद अनदर सेशन फ्रॉम ऑटिज्म सर्वेलेंस एंड मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म, एंड दैट विल ऑब्वियसली नॉट बी स्पेसिफिकली फॉर ऑटिज्म, सब इंशाल्लाह सब डिसेबिलिटीज के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत जरूरत है, और मेरे ख्याल से ये भी इंक्लूजन है कि हमने सबको इंक्लूड करना है, सारी डिसेबिलिटीज, एंड दे आर, वी ऑल आर डिफरेंटली एबल्ड, हर कोई डिफरेंटली एबल्ड है, और इन सब डिफरेंट एबिलिटीज को हमने बताना है कि हमने उनका उनका पोटेंशियल पूरा कैसे अचीव करना है, हर एक का हमने फुल पोटेंशियल अचीव करना है। तो अफराद के हाँ, अभी मेरे जहन में एक शेर आया, जैसे मैं डॉक्टर अज़ा ने बड़ा प्यारा सा एक शेर पढ़ा था, मैंने कहा मैं भी एंडिंग करती हूँ शेर के साथ। अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। तो जज़ाकअल्लाह खैर टू एवरीवन एंड सो नाइस ऑफ यू फॉर बीइंग हियर, अल्लाह हाफिज़।